छोटी सी चिड़िया थी जिसका नाम लिली था। लिली बहुत क्यूट थी और हमेशा चींची करती रहती थी। लेकिन एक प्रॉब्लम थी, उसे उड़ान से थोड़ा डर लगता था। उड़ाई से थोड़ा डर लगता था। वो बोला, मम्मा मुझे उड़ना है। मामा मिया गिर जाऊंगा, मुझे पकड़ो। माँ मुझे बचाओ, मैं गिर रहा हूँ। मम्मा मुझे बचाओ, मैं गिर रहा हूँ। मम्मा बचाओ, गिर रहा हूँ। माँ! मामा मैंने हंसते पकड़ा। सब ठीक है। लिली बेटा, बहादुर कब बनोगे? जल्दी मम्मा। लिली, आज तुम पहली बार आसमान में उड़ने की कोशिश करो। मैं तैयार हूँ मम्मी। वाओ, उड़ान तो बहुत मजेदार है। वाओ मामा, उड़ान तो बहुत मजेदार है। छोटी चिड़िया ने सबको सिखाया कि कभी हार नहीं माननी चाहिए। जब हम हिम्मत करते हैं तो नई चीजें बहुत प्यारी लगने लगती हैं। हिम्मत करो, क्योंकि हर बड़ी उड़ान एक छोटी कोशिश से शुरू होती है।